हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे और वेलकम करते हैं आप सबको हमारे चैनल दीपाल टिप्स में। वेयर्स, आज की हमारी इन्फॉर्मेशन कॉफरैब 120 मिलीलीटर सिरप के बारे में होगी और आज हम आपको बताएंगे इस सिरप के फ़ायदे, डोजेज, साइड इफ़ेक्ट और यूजेस के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन देंगे। तो सबसे पहले हम इस सिरप की कंपोजिशन के बारे में जानते हैं। आईवी लीफ एक्सट्रैक्टिव 35 मिलीग्राम 5 मिलीलीटर है और ये सिरप की सूरत में और ड्रॉप्स की सूरत में दस्तयाब होती है। व्यूअर्स, डिटेल में जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेडिसिन से रिलेटेड आने वाली हर न्यू अपडेट्स का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। व्यूअर्स, अब आए मज़ीद तफसील से जानते हैं इस सिरप के फ़ायदे और जानते हैं कि और किन किन पर्पज़ में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। व्यूअर्स, ये सिर्फ बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होती है, यानी व्यूअर्स वो खांसी जब इंसान खांसता है तो सीने में बहुत ज़्यादा दर्द होता है और सांस लेने में दुश्वारी और तकलीफ़ महसूस होती है। तो ऐसी खांसी के लिए कॉफरैब सिरप इस्तेमाल करना इंतहाई यूज़फुल है। और व्यूअर्स, ये सिरप क्या करती है कि ये बलगम को पतला करती है जिससे बलगम खारिज होता है और सांस लेने में आसानी हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता बलगम खारिज हो जाता है और खांसी में आराम आ जाता है। और ये सिर्फ सीने पर रेशे को ख़त्म करती है जिससे मरीज़ को खांसते वक्त सुकून मिल जाता है। व्यूअर्स, ये थे इस सिरप के बेनिफिट्स और आप जानते हैं कि कैसे इस सिरप का इस्तेमाल करना है। व्यूअर्स, ये सिर्फ छोटे और बड़ों दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत छोटे बच्चों के लिए इसमें ड्रॉप्स होते हैं और बड़ों के लिए सिरप होती है। व्यूअर्स, बड़ों के लिए दिन में 3 मरतबा 2 चम्मच इस्तेमाल करें, वो भी खाना खाने के बाद या खाने से पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और छोटे बच्चे दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें लेकिन डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक। तो मैं व्यूअर्स, ये थे इस सिरप के डोजेज और इस्तेमालात और आप जानते हैं साइड इफ़ेक्ट, यानी व्यूअर्स इस सिरप को इस्तेमाल करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट पैदा हो सकते हैं। मुतली और उल्टी हो सकती है, डायरिया हो सकता है और इसके अलावा व्यूअर्स पेट में दर्द हो सकता है। तो व्यूअर्स, ये थे इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट और इसी के साथ हमारी इन्फॉर्मेशन का एंड होता है। व्यूअर्स, अगर हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को प्रेस करना ना भूलें।